दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे आपके YouTube चैनल में जिसका नाम है टेक्निकल NkG। तो फ्रेंड आज मैं बोट एयरडॉप्स 131 की बारे में बात करूंगा। इसकी नेक्स्ट सेल कब आने वाली है, इसकी लीक निकल के आ चुकी है फ्रेंड्स। ये बिल्कुल 100% शो है, ये रिपब्लिक भारत पे इसकी लीक निकल के आ चुकी है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए फ्रेंड्स, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए वीडियो को और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जान सकें कि बोट एयरडॉप्स 31 की नेक्स्ट सेल कब आने वाली है दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यूट्यूब चैनल टेक्निकल NkG, नीचे दिए गए लाल बटन को बगल में घंटे को दबाइए ताकि सबसे पहले टेक्नोलॉजी के वीडियोस पहुंचे आप तक। 21 अगस्त को ये लॉन्च हुआ था ये प्रोडक्ट और 22 अगस्त को मैंने फ्लिपकार्ट से मंगा लिया था, वो भी सेल। तो फ्रेंड्स इसको मैंने रिटर्न क्यों कर दिया, तो उस वीडियो आई बटन पे आप क्लिक करके इस वीडियो को खत्म होने के बाद उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं दोस्त। तो चलिए वीडियो पे आ जाते हैं। तो ये काफी अच्छा प्रोडक्ट है, डिसेंट प्रोडक्ट है दोस्त। म्यूजिक भी क्वालिटी भी ठीक ठाक है इसकी और इसकी 650 mAh बैटरी मिल जाती है। इसमें TWS का सपोर्ट मिल जाता है दोस्त। 5.0 ब्लूटूथ वर्जन मिल जाता है। तो आपके बारे में आपको मैं बात कर लेता हूँ दोस्तों। तो इसकी नेक्स्ट सेल चलेगी, रिपब्लिक भारत ने अभी आर्टिकल लिखा हुआ है, तो उसमें सितंबर में इसकी नेक्स्ट सेल चल सकती है दोस्तों। ये पूरे सितंबर में कभी भी आ सकता है, फर्स्ट वीक में तो या थर्ड वीक में इसकी मिल जाएगी सेल देखने को, वो भी फ्लिपकार्ट से। तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिए और भी इंटरेस्टिंग आने वाली हैं तो दोस्तों। तो प्लीज सब्सक्राइब मी और लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए दोस्तों, एक अच्छा सा कमेंट कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा।